Assalamu alaikum, dear students. You are welcome to my YouTube channel. In this video, we will discuss another poem from your textbook, that is An Evening Wet with Rain. This poem is written by Ved Paul Deep. Actually, this poem is written in Dogri language. It has been translated from Dogri language to English language by Shivnath. शिवनाथ ने उसकी ट्रांसलेशन की है फ्रॉम डोगरी लैंग्वेज टू English language. This poem is at page number 91, 92 and 93. An evening wet with rain. एक भीगी हुई शाम, एक बरसाती शाम, एक ऐसी शाम जब बारिश की वजह से हर कोई चीज़ भीगी हुई है. An evening wet with rain. Ved Paul Deep was born in 1929. He was an eminent Dogri writer. His publication as T.N. Banjare Lok, ये डोगरी लैंग्वेज में उसने एक बुक लिखी है, was awarded by Jammu and Kashmir Academy of Art, Culture and Languages. Jammu and Kashmir Academy of Art, Culture and Languages ने इस बुक को अवार्ड दिया है. एंड ही डाइड इन 1995. 1995 में उसकी मौत हुई है. द पोइट रिमेंबर्स एन इवनिंग वेट विद रेन. ये जो पोइम है जो आज हम पढ़ेंगे, एन इवनिंग वेट विद रेन, इस पोइम में शायर एक ऐसी शाम को याद करता है. The poet remembers an evening wet with rain, जब हर कोई चीज़ भीगी हुई थी, बरसात की शाम थी. It is an atmosphere of complete silence. चारों तरफ तन्हाई थी, चारों तरफ खामोशी थी, चारों तरफ बिल्कुल सन्नाटा था. The poet draws numerous images from nature to heighten the effect of silence and solitude. इस साइलेंस को, इस खामोशी को, इस सन्नाटे को वाज़िह करने के लिए, नुमायां करने के लिए ये जो शायर है ये इमेजेस क्रिएट करता है, नेचर से इमेज लेता है. व्हाट इज दिस इमेजरी? इट सिंपली रेफर्स टू द यूज ऑफ वर्ड्स टू डिस्क्राइब आइडियाज और सिचुएशंस. आपने इसके बारे में पहले ही पढ़ा है. इट इज़ ऑफ मेनी काइंड्स. विजुअल इमेजरी है, टेक्टाइल इमेजरी है, ऑडिटरी इमेजरी है. जब शायर वर्ड्स की मदद से क्रिएट करता है कोई इमेज, कोई आइडिया, कोई सिचुएशन, उसी को हम इमेजरी कहते हैं. इस पोइम में शायर ने बहुत से इमेजेस क्रिएट किए हैं एंड दीज इमेजेस हैव बीन टेकन फ्रॉम नेचर. नेचर से इमेजेस ली गई है ताकि ये जो सन्नाटा है, ये जो खामोशी है, ये जो तन्हाई है, उस चीज़ को वो वाज़िह करे, उसको नुमाया करे. द पोइट सीम्स टू बी डिप्रेस्ड. इस पोइम में शायर बिल्कुल उदास है, डिप्रेस है, परेशान है. परहैप्स फॉर लॉस ऑफ होप, शायद किसी लॉस ऑफ होप की वजह से वो नाउमीद है. वो उसको कोई कुछ नाउमीदी सी उसको लग रही है. दैट हैज़ डार्कन्ड द इवनिंग ऑफ हिज लाइफ, जिसकी वजह से उसकी ज़िंदगी की शाम जो पहले ही बिल्कुल अंधेरी है, उसमें और अंधेरा छा जाता है. होप दैट द डार्कन्ड द इवनिंग ऑफ हिज लाइफ, उसकी गम की शाम को, उसकी गमगीन जिंदगी को और ज़्यादा गमगीन बना देती है. द पोइट इज़ रिमाइंडेड ऑफ हिज चाइल्डहुड. ये जो शायर है ये अपने बचपन को याद करता है. व्हेन ही सिटेड अलोन इन द कंट्री यार्ड, जब वो अपने आंगन में बैठता था, लिसनिंग टू द साउंड ऑफ सिंबल, और वहाँ म्यूज़िक सुनता था, आवाज़ सुनता था. सिंबल एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है. इट इज़ मेड ऑफ पेयर ऑफ राउंड मेटल प्लेट्स. 2 राउंड मेटल प्लेट्स इसमें होते हैं जिनको आपस में दबाने से एक अच्छी आवाज़ निकलती है. उसको झांझ कहते हैं या संज भी उसको कहा जाता है.
यहाँ ये साउंड ऑफ सिंबल इट सिंपली मीन्स हैप्पीनेस। बचपन में वो बहुत ही खुश था, बहुत ही अब जो ये रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है उनसे बिल्कुल बिल्कुल ये जो जिम्मेदारी उस पर नहीं थी, लिहाजा वो बहुत ही खुश था, म्यूज़िक सुनता था, साउंड ऑफ सिंबल सुनता था। ही रिग्रेट्स, अब जब वो बड़ा हो गया है उसको अफसोस होता है दैट द डेज गॉन बाय डू नॉट रिटर्न, कि जो जाने वाले दिन है, जो उसके बचपन के दिन है, जब वो रिस्पॉन्सिबिलिटी से बिल्कुल अलग था, जब उस पर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ नहीं थी, अब वो दिन आने वाले नहीं है। इन डोगरी द पोएम इज़ कॉल्ड बदाली ने सिजरी संजान। ये डोगरी लैंग्वेज में उसका टाइटल है, लेकिन इंग्लिश में उसका टाइटल है एन इवनिंग वेट विद रेन। ये था मुख्तसर तारफ इस पोइम का। नाउ वी विल स्टार्ट द पोइम लाइन बाय लाइन। एज यू सी देयर आर 7 स्टैंजाज इन दिस पोइम। 7 स्टैंजाज इस पोइम में है। विद ईच stanza is up 4 lines except the first which has 5 lines. पहले स्टैंजा में 5 लाइन्स है, जो बाकी स्टैंजाज है उनमें 4 लाइन्स है। हम पढ़ेंगे, पेज नंबर 91 पर है। एन इवनिंग वेट विद रेन, एक बरसाती शाम, जैसे कि मैंने पहले ही बताया, एक भीगी हुई शाम। एन इवनिंग वेट विद रेन एज ए वॉक थ्रू द लेन, जब मैं किसी गली से गुजरता था, किसी गली से गुजरता हूँ, किसी कोचे से गुजरता हूँ, किसी रास्ते से गुजरता हूँ। द हार्ट बेकन्स द हैंड्स टू होल्ड देम विद लव, ये जो मेरा दिल है ये हैंड्स को बुलाता है, ये मेरे हाथों को इशारा करता है। बेकन मीन्स कॉल, बुलाना, याद करना। The heart beckons the hands to hold them with love, ये मेरे हाथों को इशारा करता है कि उनको बिल्कुल एहतियात से संभाल के रखो। them, ये जो them है इसको बहुत से लोग अलग अलग मानी में लेते हैं, लेकिन जहाँ तक मेरा ताल्लुक़ है, मुझे लगता है ये जो them है इट मीन्स द रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, ये जिम्मेदारियाँ हैं, ये प्यार है, ये जो रिश्तेदारी है उसको निभाना है। रिस्पॉन्सिबिलिटी है, इट सिंपली मीन्स द रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, जिससे पोइट बिल्कुल परेशान है, बिल्कुल उसको लगता है कि मुझ पर बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आई है, लिहाजा उसका दिल कहता है कि इन रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को आप बिल्कुल एहतियात से संभालो, एहतियात से थाम लो, एहतियात से उनका केयर करो। द माइंड ऑल्सो नोज सटल साइन्स ऑफ द ब्रीज, ये जो हवा है, ठंडी हवा है, बारिश के बाद जो ठंडी हवा होती है, ब्रीज, यह भी मुझे कुछ इशारे करती है। जेंटल ब्रीज इज सिग्नलिंग हिम टू गो एंड बी नियरर टू द रेस्पॉन्सिबिलिटीज टू हिज लाउड वंस, जो उसके प्यारे है, जो उसके घर वाले हैं, जो उसके दोस्त है, अहबाब है, रिश्तेदार है। The mind also knows subtle. Subtle means nazuk, and signal. Signal means ishara. Signals of the breeze. The mind also knows subtle signals of the breeze. Should I stand on the ground or waft with the wind? अब ये शायर है, ये सोचता है कि मैं रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को निभाऊं या मैं हवा के साथ उड़ जाऊं, या मैं अपने आप को आज़ाद करूं, या मैं अपने आप को इन रिस्पॉन्सिबिलिटी से बिल्कुल बरी ज़िम्मा करूं, अलग करूं। शुड आई स्टैंड ऑन द ग्राउंड, क्या मैं ज़मीन पर रुकूं, और वाफ्ट मीन्स उड़ जाना या उड़ा के ले जाना, और वाफ्ट विद द विंड, क्या मैं ग्राउंड में भी रहूं, क्या मैं ज़मीन पर ही रहूं, या हवा के साथ उड़ जाऊं। नाउ सेकंड stanza number 2, विंडोज, डोर्स, ऑनिंग्स ऑफ द हाउस आर येट, हर कोई चीज़ भीगी हुई है, विंडोज़ भी भीगी हुई है, डोर्स भी। ऑनिंग हम साइबाओं को कहते हैं, जो धूप के बचाव के लिए जो खिड़कियों पर होते हैं या डोर्स पर होते हैं, कपड़ा होता है या मेटल का शीट होता है, उसी को हम ऑनिंग्स कहते हैं। ऑफ द हाउस आर वेट, कूल ब्रीज स्टर द लीव्स ऑफ द योंडर बेनियन ट्री, ये जो ठंडी हवा चल रही है बारिश के बाद, उससे पत्ते हिल रहे हैं, बेनियन ट्री के पत्ते। योंडर मीन्स जो कुछ फासले पर है मगर जिसको देखा जा सकता है,
उस दरिया उस बेनियान ट्री के पत्ते हिल रहे हैं जिसको मैं देख पा रहा हूँ. The collar of my coat is also wet with drops of rain. Even the collar of the coat, जो मैंने कोट पहना है उसके जो कॉलर है वो भी भीगे हुए हैं बारिश के ड्रॉप्स की वजह से. बूंद बारिश के जो ड्रॉप्स है उनकी वजह से मेरे कोट के कॉलर भी भीगे हुए हैं. ऑल अराउंड रेन इज साइलेंस. हर तरफ खामोशी का राज है, हर तरफ खामोशी छाई हुई है, किसी जगह कोई एक्टिविटी नहीं हो रही है. नाउ पेज नंबर 91. My feet are cold with water seeping through my shoes. इवन मेरे जो फीट है, मेरे जो पाँव है वो भी सर्द हुए हैं उस पानी की वजह से जो मेरे जूते में दाखिल हुआ है. बारिश का पानी जो मेरे जूतों के अंदर दाखिल हुआ है उसकी वजह से मेरे पाँव ठंडे हो गए हैं. माई आइज़ आर हैवी विद स्लीप. मेरी आंखें बिल्कुल भारी हो गई है नींद की वजह से. और इज़ इट फीवर? कहीं ये बुखार तो नहीं है, कहीं ये फीवर तो नहीं है. द ग्राउंड इज़ वेरी स्लिपरी. जो ग्राउंड जिस पर मैं चल रहा हूँ ये बिल्कुल स्लिपरी ग्राउंड है, फिसलता हुआ ग्राउंड है जिस पर कोई चीज़ फिसल जाता है. देयर इज़ नो प्लेस टू स्टैंड. कोई ऐसी जगह नहीं है जहाँ बारिश का पानी है जो सूखी हुई है जहाँ मैं बैठ सकूँ. देयर इज़ नो प्लेस टू स्टैंड. द माइंड इज़ एग्जॉस्टेड. मेरा दिमाग जो है वो ये बहुत थक चुका है. लुक्स फॉर सम स्पॉट टू रेस्ट. ये ऐसी जगह ढूंढ रहा है जहाँ मैं आराम करूँ, जहाँ मैं थोड़ी देर के लिए बैठूँ, जहाँ मैं थोड़ी देर के लिए अपने गमों को भुला दूँ, जहाँ मैं थोड़ी देर के लिए इन रिस्पॉन्सिबिलिटी जो मुझ पर आई है उनको भुला दूँ. द नेक्स्ट 4 स्टैंजा जो इसकी पोइम की है उनको हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे. टिल दैट गुड बाय.